तुम बच गए हो, अगर रस्सी खींच लेता ना तो उसने तुम्हारे मुंह पे गाड़ना था, इसलिए थोड़ा दूर ही रहो, बेहतर है। ये जो बड़े बड़े हैं ना, ये तुम्हें आगे कर देते हैं और खुद पीछे हैं। तो फिर क्या करें, इनाम दें? और कोई बात नहीं यार, खैर है, फिर क्या। तू सुपरमैन है, इतना उसके सामने आ रहे हो। आ जाए, ऊपर आ जाए। और इधर पैरेट, वो सामने एक झांक रहा है। धक्का दे रहे हो उसको, वो बेचारा हाय मामा कह रहा है, आगे से आप धक्का दे रहे हो। अब हाय मामा निकलती है, पहले पीछे रहना था। और आओ भाग के पीछे, पागल हो तुम। ये देखो, ये पागल।